पास्ता बॉईल करने की टेंशन होने वाली है अब खत्म क्योंकि मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए क्विक पास्ता रेसिपी और बचने वाला है आपका ढेर सारा टाइम। तो सबसे पहले अपनी पसंद की वेजिस को कट कर लेंगे। कुकर में लेना है ऑयल, उसमें डालना है जीरा, कटी हुई हरी मिर्ची, लहसुन, प्याज, हल्का सा इसको गोल्डन ब्राउन करना है। फिर उसमें ऐड कर देना है टमाटर, शिमला मिर्च और मटर और बेसिक से मसाले जो कि स्क्रीन पे मेंशन है। उसके बाद पास्ता को अच्छे से वॉश करके इसमें डाल देना है। तो जितना पास्ता लेंगे उसका हमें 1.5 गुना पानी लेना है। ऊपर से केचप, सोया सॉस डाल दिया है और नमक डाल के बस 1 सीटी लगा देनी है और उसके बाद हरा धनिया डाल के इसको गरमा-गरम सर्व करना है। 10 मिनट में ये बन के रेडी हो जाता है, तो ज़रूर इसको ट्राई करें। बाय।